का इंपॉर्टेंट हिस्सा ये लोहे का बड़ा सा पीस 850 टन ट्रेन को तुरंत रोकता है। ट्रेन बफर स्टॉप का शेप और साइज ट्रेन के कपलिंग गियर के मुताबिक सेट किया जाता है। इन्हें हमेशा ट्रैक के अंत में लगाया जाता है ताकि ट्रेन डेरेल होकर किसी भी पैसेंजर को चोट न पहुंचाए। 3 टाइप के ट्रेन बफर स्टॉप। 1. फिक्स बफर, कंक्रीट से बनी मोटी दीवार। 6 किलोमीटर पर आवर स्पीड से आ रही ट्रेन को रोकती है। 2. फ्रिक्शनल बफर स्टॉक, फ्रिक्शनल की मदद से 25 किलोमीटर पर आवर स्पीड से आ रही ट्रेन को 7 मीटर से जल्दी रोकता है। 3. हाइड्रोलिक बफर स्टॉक, 99.9% इम्पैक्ट एनर्जी को अब्सॉर्ब करता है। गैस हाइड्रोजन बफर और स्लाइड फिक्स का कॉम्बिनेशन। इफ यू लाइक आवर वीडियो देन सब्सक्राइब टू फैक्टोलॉजी फोरम।